लेट स्टार्ट करना फेलियर नहीं होता। अगर आप लेट स्टार्ट कर रहे हैं तो सुने, आप कभी फेल नहीं होंगे। ज़्यादातर लोग इसलिए पीछे रह जाते हैं कि वो अपनी एज से कंपेयर करते हैं। सच ये है कि सक्सेस का टाइम फिक्स नहीं होता, लेकिन गिव अप का रिजल्ट फिक्स होता है। आज स्टार्ट करो, कल परफेक्ट हो जाओ। फॉलो फॉर सच वाली बात।